क्या आप जानते हो कि जो हम कीबोर्ड यूज करते हैं उसमें जो कीज होते हैं वो रैंडमली अरेंज्ड क्यों होते हैं? बट शुरू से ऐसा नहीं था। 1870 के पहले जो कीबोर्ड होते थे वो नॉर्मली ABCD में अरेंज्ड होते थे। इसका फायदा उठाते हुए जो पहले टाइपिस्ट होते थे वो बहुत फास्ट टाइप करने लगे थे, जिसके कारण टाइपराइटर की कीज जैम हो जाती थी। जिसको ध्यान में रखते हुए 1874 में क्रिस्टोफर लैथम शोलेस ने कुवर्टी में अरेंज्ड कीबोर्ड इन्वेंट किया ताकि जो रिपीट होने वाली कीज हैं वो अलग अलग हो जाएं। इसके कारण कीबोर्ड्स जैम होने बंद हो गए। ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दो यार, फ्री है।